मित्रों नमस्कार। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट कैसे देते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउजर ओपन करना होगा। ये देखिए, आपको यहाँ पर सर्च करना होगा क्रोम के लिए CHR। आपको क्रोम लिखा हुआ मिल जाएगा, उस पर क्लिक करेंगे, क्रोम खुल जाएगा। सबसे पहले इसे मैक्सिमाइज करेंगे और फिर इस पर टाइप करेंगे ऑनलाइन टाइपिंग और टेस्ट। ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट कर देंगे। अब एंटर बटन दबा देंगे। आपके सामने बहुत से रिजल्ट आ जाएंगे निकल के। तो अब इस पहले नंबर टाइपिंग टेस्ट जो लिखा है इस पर, और चाहे नहीं इस पर, मतलब सबसे अच्छी हमारी समझ से ये वाली, ये लाइव चैट वाली जो है, लाइव टाइपिंग चैट, लाइव टाइपिंग टेस्ट, चेक योर टाइपिंग स्पीड इन 16 सेकेंड। तो आप इसी पर क्लिक करेंगे। सिंपली क्लिक करेंगे। आपके सामने वेबसाइट ओपन हो जाएगी। आपको लिखा हुआ दिखेगा ईयर डू फॉर ईच लेफ्ट फुट ड्रॉ। तो आपको यहीं से टाइपिंग शुरू कर देनी है। तो शुरू करते हैं टाइपिंग। YEAR, सॉरी गलत हो गया, आपको सही टाइपिंग करनी है। YEARDOORSOEACH then LAYFOOTDROW। वी स्टेप सेंटर, वी स्टैंड वो आपका गलत हो गया है, तो वो आपको कट हो गया है। अब आप वो सही नहीं कर सकते हैं। अब ये आपका गलत हो रहा है, अगर स्पेस दे दें तो गलत हो जाएगा। बिना स्पेस दिए आप उसे सुधार सकते हैं। तो आप कंटिन्यू अपनी टाइपिंग कर सकते हैं। इस पर डन हो गया है। रूम भी टाइप हो गया। ये रूम इन्होंने गलत कर दिया है, बैक स्पेस दबाकर दोबारा सही कर दिया। अगर ये बीच में स्पेस कर देते तो वो गलत हो जाता। तो देखिए, बड़ी अच्छी टाइपिंग हो रही है। ये देखिए, लिसन नथिंग मैनी आर नेवर का आंसर सर्वल एट विगनवाल्क। ये देखिए, बहुत बढ़िया टाइपिंग कर रहे हैं भाई। ये देखिए भाई, फेल हो गए हैं। बहुत स्लो टाइपिंग आई है भाई की। और मेरी टाइपिंग बहुत तेज है, करीब 55-50 की स्पीड आएगी। मैं करना नहीं चाहता, आप लोगों को दिखाना नहीं चाहता, नहीं आप लोग डर जाएंगे, इसलिए मैं आपको दिखाना नहीं चाहता अपनी टाइपिंग। तो मैं समझ गया हूँगा कि आप इस वेबसाइट को समझ गए हो कि कैसे टाइपिंग करें, कहाँ करें। तो आप ऐसे ही टाइपिंग करते रहें और हमें फॉलो करें, सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। धन्यवाद। हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। जय श्री राम, राधे राधे। अरे यार, वीडियो ही नहीं शुरू भाई। 3 मिनट कैसे रुकाएंगे?